कैसे हो आप? अच्छे हो ना? वेरी गुड बच्चों। आपको अपना ध्यान अच्छे से रखना है, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, 20 सेकेंड हैंड वॉश करना है, मास्क का इस्तेमाल ज़रूर करना है, बाहर जाते समय सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है और साथ ही साथ पढ़ाई भी करनी है। तो हमने शुरू किए थे अपने साउंड्स। क्या शुरू किए थे? साउंड। और हमने ए ई साउंड की, ए और ई साउंड को अच्छे से सीखा और समझा था। मैंने आपको कुछ वर्ड्स बताए थे पिक्चर्स की हेल्प से, है ना। और आज आपको मैं कराऊंगी नेक्स्ट साउंड, आई। नेक्स्ट साउंड हमारा कौन सा है? आई। जो आज मैं आपको कराने जा रही हूँ साउंड ऑफ आई, मतलब किन लेटर्स के बीच में आई लेटर को यूज करके हम कौन सा वर्ड बनता है, पिक्चर की हेल्प से उसको पहचानेंगे और अच्छे से सीखेंगे। तो आज हमारा साउंड है आई। आई, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है? FIG, फिग। फिग, ये किसका पिक्चर है? फिग। फिग मीन्स क्या आप जानते हो? नहीं जानते बच्चों? मैं आपको बताती हूँ। फिग अंजीर के एक फल को बोलते हैं। अंजीर एक फल होता है, उसको हम कहते हैं इंग्लिश में फिग। इसी तरीके से हिप, HIP, हिप, कमर के नीचे वाले हिस्से को हिप बोलते हैं। नेक्स्ट है हमारा ZIP, जिप। जिप, देखा ना आपने, कपड़ों में जिप लगी होती है, बैग में जिप होती है, पर्स में जिप होती है, तो ये क्या है? जिप। और नेक्स्ट है हमारा डिग, DIG, डिग। डिग, या किसका पिक्चर दिख रहा है आपको? गड्ढे का। तो गड्ढा खोदना, उसका वर्ड डिग। लिप, होंठ, आप सभी जानते हो ना, LIP, लिप। होठों को हम क्या बोलते हैं? लिप। हिट, किसी भी, जैसे आप फुटबॉल खेलते हो, जब ये बच्चा फुटबॉल खेल रहा है ना, तो इसको पैरों से जब किसी चीज को हम जोर से मारते हैं तो उसे कहते हैं हिट करना, हिट। बिग, BIG, बिग। बिग मीन्स होता है बड़ा। अब इससे एलिफेंट बड़ा है ना इस एनिमल से, तो बिग। इन दोनों में से बिग कौन सा हुआ? एलिफेंट, तो ये है बिग। टिप, TIP, टिप, किसी भी चीज की टॉप को टिप बोलते हैं। टिप, नोक पर रखना। जैसे यहाँ पर एक कील है ना, तो इसकी नोक पे टिप, टिप पॉइंट। जैसे पेंसिल को भी आप बोल सकते हो टिप पॉइंट, ये इसका टिप पॉइंट है, ठीक है। इसी तरीके से SIT, सिट। सिट मीन्स होता है बैठना। जैसे हम आपको बोलते हैं ना क्लास में, सिट डाउन, तो नीचे बैठ जाओ। सिट मीन्स बैठना, SIT, सिट। नेक्स्ट है WIG, विग। विग, नकली बालों की जो आकृति और शेप होती है, जिसको बालों को पहना जाता है, उसको बोला जाता है विग। क्या बोला जाता है? विग। नेक्स्ट है SIP, सिप। किसी भी चीज को, जैसे आप कोल्ड ड्रिंक पीते हो या जूस पीते हो और उसको आप स्ट्रॉ या पाइप के थ्रू जब आप पीते हो, सिप लेते हो, एक होता है ना डायरेक्ट ग्लास से पीना और एक होता है पाइप के थ्रू या स्ट्रॉ के थ्रू। जब हम पीते हैं, जूस पीते हैं, कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, कुछ भी सब स्ट्रॉ के थ्रू पीते हैं, तो उसे कहते हैं सिप करना। नेक्स्ट है हमारा किट, KIT, किट। किट माने जैसे आपका ज्योमेट्री बॉक्स सबसे इजी उदाहरण है, उसमें आप बहुत सारी चीजें रखते हो, तो हम उसे किट बॉक्स भी बोल सकते हैं। क्या होता है वो? किट, जिसमें हम अपनी कुछ जरूरत की चीजें रखते हैं, किट। लास्ट है विन, WIN, विन। विन मीन्स होता है विजेता। विजेता, जो जीतने वाले को बोलते हैं ना, जो विक्ट्री के लिए V का निशान बनाते हैं। क्रिकेट मैच देखते हो तो एम्पायर इस तरीके से करके इशारा करता है, तो वो होता है विन। विन माने जीतने वाले को विन कहा जाता है, ठीक है। तो WIN, विन। तो आज हमने साउंड ऑफ आई को अच्छे से पढ़ा और उनको वर्ड्स के बीच में लगा करके पिक्चर की हेल्प से उनको अच्छे से समझा। तो आशा करती हूँ बच्चों आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। थैंक यू।